लेकिन बात सोने की, और हमारे साथ मिस्टर रमेश कन्याल रामन है। रमेश जी नमस्कार, बहुत शुक्रिया साथ जुड़ने के लिए। और सबसे पहले आपसे आपके फर्स्ट क्वार्टर के नंबर्स ही जानने चाहेंगे, क्या काम किया आपके लिए यहाँ पर, और जुलाई अब आपको कैसा नजर आता है, स्पेशली रेट कट के बाद किस तरह के फुटफॉल्स रहे? Yes, Q1 was good. Very strong revenue momentum. SSGs were also very strong in the range of 12%. And as we speak, July has started off very well. The first 2.5 weeks, the SSGs were very similar to Q1. And post the duty cut, the momentum is further strong at the store. But of course, it can be a short term wherein since the price came down, what, by 6-7%, customers would have come immediately for shopping. But again, we think that Q2 is going to be good, and the momentum is very strong at the store, and store expansion plan is also on track. We are going to open 35 more showrooms, Kalyan Jewelers showrooms before Diwali, and 20 more Candier stores before Diwali. 35 कल्याण ज्वेलर स्टोर्स और 25 कैंडियर स्टोर्स। लेकिन रमेश जी, इसमें क्या फ्रेंचाइजीज आर पार्ट ऑफ दीज एक्सपेंशन, क्या आपने नंबर्स वो यहां पर इंक्लूड कर लिए हैं? Yeah, so all the expansion for this year will be taken care by franchisee partners, and we have already signed for all the stores which we are going to open in this financial year, and the momentum from them also is very strong. We have good inquiries, and now we will plan for the next financial year expansion. Post Diwali, we will start signing for the next financial year. All right. तो ये सब कुछ मिला के अब टोटल कितने शोरूम्स हैं कल्याण के पास? और दूसरा सवाल ये है कि अब ड्यूटी कट के बाद अगर सेकेंड हाफ ऑफ 2024 को देखें तो आपको लगता है कि वो फर्स्ट हाफ से बेटर होगा, और क्या पिछले साल से भी अब बेटर नंबर्स यहाँ पर देखने को मिल पाएंगे? Yeah, so the number of showrooms, if you look at, we have 240 odd showrooms in India, and again 30 odd showrooms in Middle East, and 13 Candier stores. That is our store network. And yes, as you rightly said, the duty cut has a mid-term, long-term advantage, because for a consumer, they choose to go to a organized player when compared to unorganized, because the price difference is getting lower because the duty has been cut. So midterm, long term, we see very good advantage because of this duty impact. And yes, Diwali, we think that it's going to be strong. Very positive for the organized players in the mid long term. All right. तो ये दिवाली एक्चुअली सभी के लिए बेहतरीन है, क्योंकि ड्यूटी कट का फायदा यहाँ पर कंज्यूमर्स तो उठाएंगे ही, और साथ ही साथ यहाँ पर जो ज्वेलरी कंपनीज हैं उनके लिए फायदेमंद होगा। रमेश जी, जैसे आपने कहा कि ऑर्गेनाइज प्लेयर के लिए अच्छा है, जुलाई यहाँ पर बेहतरीन रहेगा, तो इंडियन मार्केट्स तो सॉर्टेड है इन दैट सेंस, लेकिन अब आपके प्लान्स आउटसाइड इंडिया किस तरह के हैं? Outside India, we will open our first store outside the Middle East. We are opening in the US, New Jersey. That will come before Diwali. And post that, with its success, we will lay out a plan for the US expansion. And Middle East, we will be adding a couple of showrooms in this financial year. We'll also be converting a few owned stores in Middle East to franchised ones, so that can also come and reduce our CC limit there. जी हाँ, एब्सोल्युटली, मिडल ईस्ट में वहाँ पर एक्सपेंशन प्लान्स हैं, और वो एक बहुत बेहतरीन मार्केट भी है इंडियन ज्वेलर्स के लिए। कल्याण ही नहीं, हमने बाकी काफ़ी सारे ज्वेलर्स को भी वहाँ पर एक्सप्लोर करते हुए देखा है। लेकिन साथ ही साथ अगर हम वापस इंडिया की तरफ यहाँ पर लौटें, तो जो इंडियन डिमांड है, जो आप मानते हैं कि आगे जाकर दिवाली के लिए स्पेशली काफ़ी बेहतरीन होगा, इसमें अगर हम एक कैटेगराइजेशन करें साउथ वर्सेज रेस्ट ऑफ इंडिया, साथ ही साथ सोना वर्सेज स्टडेड ज्वेलरी की जो रेशियो है, तो उसमें किस तरह के नंबर्स बनता हुआ देखेंगे? Yeah, so South SSGs are 1% better than North-South. And South, especially in certain states in South, like Tamil Nadu, the SSGs are even stronger than the rest of South. Again, studded ratio has improved because of two reasons. One, our expansion is in the North-South region. Two, there is a studded demand which is increasing even in our own stores, even within the South. So now it's in the range of 30%. All right, एक फाइनल सवाल आपसे, अब आगे के नंबर्स किस तरह से बनता हुआ देखते हैं। आई नो दिस इज स्टिल इनिशियल डेज, और जुलाई में एक हमने एक इम्पैक्ट और एक रिएक्शन तो आता हुआ देखा ही है, लेकिन अगर उसको रीड करें तो आगे जाकर आप किस तरह की गाइडेंस के साथ काम कर रहे हैं?
So we I will not be able to share an exact number, but July has started on a very strong note, and the revenue growth which we see in Q1, it should only better in Q2 is what we think as we speak. And this year also should come out with strong numbers. Duty cut has only given more push to demand now, and I am very upbeat on the customer on all prospects. We are very upbeat. कल्याण रामन, बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए. तो वो कल्याण के नंबर्स ऑफ कोर्स हमने आते हुए देखे हैं जो ऑन द पॉजिटिव साइड है, लेकिन कंपनी हमें वो कहती भी रही है कि नंबर्स बेहतर होने की उम्मीद भी है. और आगे ऑफ कोर्स आया जेएस भी है और जुलाई का महीना बेहतर गया है. अगस्त से यहाँ पर रक्षाबंधन के साथ साथ त्यौहार भी शुरू हो जाते हैं, तो उसकी खरीदारी भी हम आगे जाता हुआ देखेंगे ही. और वो प्राइसेज हैं आपके समक्ष जहाँ पर 550 रुपये की तेजी के साथ आज सोने पर कारोबार फिलहाल होता हुआ नजर आया है और 70,000 के ऊपर यहाँ पर भाव लौटे भी हैं. धर्मेश, आप कैसे देखते हैं करंट गोल्ड एंड सिल्वर प्राइसेस? अगर जुलाई का महीना देखें तो चांदी नेगेटिव बंद हुई, लेकिन सोने में हमने बढ़त यहां पर जारी रहते हुए देखी है. आज यूएस का नॉन फार्म पेरोल डेटा है, कितनी नजर उस पर है और यहां से अब आप क्या स्ट्रेटजी बनाएंगे? देखिए, अगर आप सोने की बात करें तो सोने की जो चमक है वो फिर से देखने मिल रही है. अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में आप बात करें तो ऑलमोस्ट $2,500 की ऊपरी स्तरों पर फ्यूचर्स ट्रेड हो रहा है, ऑलमोस्ट लाइफ टाइम हाई पे आ चुका है. डोमेस्टिक मार्केट की बात करें तो 70,000 का स्तर मार्केट ने फिर से पकड़ लिया है और मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि रुपए के कमजोरी के कारण इसको डबल इम्पैक्ट होगा और ये तेजी बरकरार रह सकती है. मैं रिकमेंड करूंगा निवेशकों को कि डिप पे बाय करके चले, क्योंकि फंडामेंटली और टेक्निकली दोनों सोना काफी स्ट्रांग है. रही चांदी की बात, तो चांदी अगर देखें तो पिछले महीने ऑलमोस्ट 90,000 के स्तर थे और ऑलमोस्ट 80,000 के स्तर पे आके मार्केट लुढ़क चुका है. काफी कोशिश कर रहा है $30 का ब्रेक करने के लिए, बट मैं रेकमेंड करूंगा कि चांदी में अभी भी काफी क्षमता है ऊपर जाने की, तो चांदी में ज्यादा निवेश करके चल सकते हैं, अपनी अपनी पोर्टफोलियो की परसेंटेज इसमें बढ़ा सकते हैं, क्योंकि अगर सोना भागेगा तो चांदी उसको लेके साथ में चलेगी. तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि चांदी फिर से 87-88,000 रुपीज और डॉलर के स्तर में देखिए तो 31 से 32 डॉलर के स्तर आपको फिर से देखने मिल सकते हैं. बता दें कि मनी कंट्रोल पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं, वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है. यूजर्स को मनी कंट्रोल की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें.